in this video I'm going to explain you concept of one sound for two letters. Okay, one sound two letters से लेकिन one sound आता है, ये concept मैं आपको आज देने वाली हूँ और आपको ये भी बताने वाली हूँ मैं आपको कि how you will know that हमको two letters लिखने हैं क्या सुन के. Okay, so listen to me carefully. Like some words I have taken here to explain you, like sunny. Here for double N is coming. बट मैं इसको ऐसे नहीं पढ़ रही हूँ सन्नी सन्नी, इस तरह से मैं नहीं पढ़ रही हूँ. हाउ आई एम रीडिंग इट? सन्नी सन्नी. सो आप बोलते हो तब आपको समझ में आता है कि टू टाइम्स एन इज कमिंग. बट फॉर दीज वेन एवर द टू कॉन्सोनेंट्स कम टूगेदर, come one after the another, we only use one sound for uttering that spelling. Okay, like डॉली. अब आप ध्यान से अगर आप खुद बोल के देखोगे डॉली डॉली, सो आपको पता चल रहा है टू लेटर्स आ रहे हैं. लेकिन मैं ऐसा नहीं पढ़ रही हूँ इसको डॉली डॉलली, ऐसा नहीं पढ़ूंगी मैं कैसे पढ़ूंगी? डॉली. देन टेडी टेडी. ओके, टेडी. सो आई एम ओनली अटरिंग वन साउंड फॉर टू डीज. टू डी के लिए मैं सिर्फ वन साउंड निकाल रही हूँ. लाइक बडी, फनी, स्पॉटी. इट इज डेजी. डेजी में लग रहा है कि डेजी, कुछ भी नहीं लग रहा है कि टू साउंड्स आ रहे हैं बीच में. सब बोलने से ही हमको समझ में आ जाता है कि वेयर वी हैव टू पुट टू लेटर्स एंड वेयर वन साउंड इज टू बी यूज फॉर टू लेटर्स. तो आपको ये दिमाग में रखना है कि टू लेटर्स जब एक के बाद एक आते हैं, टू कॉन्सोनेंट्स कम वन आफ्टर द अनदर, वी प्रोड्यूस ओनली वन साउंड फॉर टू कॉन्सोनेंट्स. ठीक है, तो दो जब भी आते हैं तो हमको एक ही आवाज़ निकालनी है उसकी, हम डबल आवाज़ निकाल के नहीं पढ़ेंगे. और दो लेटर्स कब आते हैं वो आपको हियर करके समझ में आएगा, बोल के हियर करके आपको समझ में आएगा. सो दिस वाज द कंसेप्ट ऑफ वन साउंड फॉर टू लेटर्स. सो दैट्स इट फॉर टुडे. थैंक यू.